दोस्तों, गहरी नींद में अगर कोई बच्चा सोकर और उसी दौरान उसको एक दौड़ा सा पड़ जाए, जाग जाने पे दौड़ा न रहे, गहरी नींद में ही क्रूप का दौरा पड़ जाए, जिसे हम खांसी कहते हैं, और वो खांसी कुकुर खांसी के नाम से हो, तो उस दौरा को दोबारा ना आने से बचने के लिए लैकेसिस नाम की दवा का उपयोग करने से ये बीमारी जड़ से ठीक हो जाती है।